जय हिंद। न्यूज आईबीएन 2020 में आपका स्वागत है। सच का भी छुपता नहीं, आईबीएन का भी रुकता नहीं। मैं अबू बकर आप सबको दिन भर की खबरों से रूबरू कराता हूं। नशे से दूरी है जरूरी। मेडिकल स्टोर से बिकने वाले नशे पर क्राइम ब्रांच का प्रहार। नाइट्रावेट सहित 03 आरोपी गिरफ्तार। पूर्व में भी पकड़ी गई थी 130 पेटी लाखों की कोरेक्स को कराया गया था दमोह में नष्ट। मेडिकल के मालिक हुए थे गिरफ्तार। रजिस्टर्ड फार्मासिस्ट पर भी होगी कार्यवाही। लाइसेंस किसी का चला रहा कोई, लाइसेंस होगा निरस्त। लाइसेंस धारक पर होगी कानूनी कार्यवाही। मध्य प्रदेश राजधानी भोपाल से सरवर खान जरीवाला क्राइम रिपोर्टर की विशेष रिपोर्ट।